नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रोचक बाबा यूट्यूब चैनल। वीडियो के विषय में यदि आपको पूरी जानकारी चाहिए तो कृपया वीडियो को अंत तक देखें। जमाई एक अनैच्छिक प्रक्रिया है। फेफड़ों को पंप करने के लिए पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण उसकी क्षतिपूर्ति के लिए मुंह से ऑक्सीजन जमाई यानी उबासी के जरिए लेते हैं। ठीक से न सोने या थकान के कारण भी ऐसा अक्सर होता है, लेकिन ज़्यादा उबासी आना किसी बड़ी बीमारी का लक्षण भी हो सकता है, जैसे जमाई लीवर में खराबी होने का कारण भी हो सकता है। हाई ब्लड प्रेशर और थायराइड की समस्या भी ज़्यादा उबासी लेने वाले लोगों में देखी गई है। तो आप ऐसे करें जिससे जमाई कंट्रोल हो सके। वैसे तो सभी को कम से कम 8 गिलास पानी पीना चाहिए, लेकिन अगर आपको उबासी लेने की आदत है तो आपको ज़्यादा पानी पीना चाहिए। पानी ज़्यादा पीने से उबासी कम आती है। उबासी ज़्यादा आ रही है तो खुले इलाकों में आप घूमकर आ सकते हैं, इससे आप फ्रेश महसूस करेंगे। साथ ही शरीर में जो ऑक्सीजन की कमी है वो भी खत्म हो जाएगी। अगर आपको किसी मीटिंग में जाना है तो कोशिश करें अपने दिमाग को ठंडा रखने की। दिमाग में गर्मी बढ़ने के कारण उबासी भी बढ़ जाती है। जमाई बढ़ने का कारण आपकी गलत डाइट भी होती है। ज़्यादा तेल और मसालेदार खाना खाने से भी ऐसा होता है। ऐसे में आप फलों को डाइट में शामिल करें, जिसमें खीरा और तरबूज आपके लिए बेहतर विकल्प है। तो हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और आप इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर करेंगे। इसके साथ आपके पास अगर इस वीडियो के प्रति कोई सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स के थ्रू ज़रूर दें, हमें यह पाकर बहुत खुशी होगी। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और उस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। धन्यवाद।